गुड मॉर्निंग। आज है हमारा डे 3। मैंने अभी ब्रेकफास्ट किया है और आज काफ़ी क्लियर डे है कंपैरेटिवली कल परसों से। और आज जो है माउंटेन रेंज सामने इतनी सही दिख रही है, रुको मैं दिखाती हूँ। देखो कंप्लीट रेंज दिख रही है स्नो क्लैड माउंटेन्स की, और ये शुरू हो रही है कहीं यहाँ से। और कल परसों तक क्योंकि बादल काफ़ी थे तो हमें बस ये बीच का पोर्शन दिख रहा था, बीच में जो 2 पहाड़ है, और ये नहीं पता था कि दिस इज़ द एंटायर रेंज विजिबल। माय गॉड, इट्स सो ब्यूटीफुल। सो हम आ गए किचन में मम्मी का बेसन का हलवा देखने। दिखाओ मम्मी, क्या बात है, क्या बात है। काफ़ी वैसा बना है, घी से तरम तर। खा के देखा मैंने, बहुत स्वादिष्ट बना। खुद ही बना लिया, खुद ही खा लिया और किसी को पूछा भी नहीं मैंने। बेटी को ना बेटे को। अभी तो कोई है नहीं ना, मैं ही हूँ, पर मस्त लग रहा है। खुशबू तो बहुत ही सही आ रही है। ऐसे इसको गिरा के दिखाना। आहा, थोड़ा पतला किया है क्योंकि ठंड है, तो अपने आप थोड़ा ही टाइट हो जाएगा, लेकिन ये भी पतला भी बहुत अच्छा लगेगा खाने। आई एम गेटिंग रेडी, वी हैव टू शूट अ लॉट ऑफ कंटेंट। मैं नहा धो ली हूँ। वरुण अभी वॉक से आया है एंड वो खा रहा है बेसन का हलवा। उसके बाद ही वो भी नहाएगा धोएगा एंड देन विल शूट अ लॉट ऑफ कंटेंट। एंड दिस इज व्हाट आई एम वेयरिंग, अ मिनी स्कर्ट। इसके ऊपर अभी मैं कार्डिगन डालूंगी। आई विल शो यू द कंप्लीट आउटफिट लेटर। नीचे बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है क्योंकि लंच बना रही है मम्मियाँ, जिन आंटी से हम 2-3 दिन से मंगा रहे थे। आज उन्हें किसी शादी में जाना था तो वो दिन में तो हमें लंच नहीं दे पाएंगी, तो इसलिए आज बन रहा है हमारा वेजिटेबल पुलाव और बहुत ही मस्त खुशबू आ रही है। ये लीजिए, देखिए क्या बात है, बहुत ही सारी वेजिटेबल्स का क्या लग रहा है, छोका। यस। और क्या क्या बन रहा है? हाँ जी, हरी चटनी। हाँ जी, हाँ जी। क्या क्या बन रहा है? पुदीने की चटनी। दिखाइए, क्या बात है। पुदीना जो है ये फ्रेश लेके आए हैं बाहर से, किसी घर से। वो वरुण के व्लॉग में आपको देखने को मिलेगा। तो पुदीने की चटनी बन रही है, मस्त पुलाव बन रहा है। भाई इस चीज़ की जो खुशबू आ रही है ना, बहुत ही मस्त है। चेंज ऑफ आउटफिट अगेन, हम और शूट कर रहे हैं। बट लुक एट वरुण टुडे। वरुण, हाय वरुण। ओह माय गॉड, डैशिंग। ये तौलिया भी यही सूख रहा हमारा तो भाई। ओह वाह, ये मैंने वरुण को बोला ऐसे स्टाइल करने के लिए। थोड़ा इधर हो जाएगा, तौलिया से हट जाएगा। ये सब शिवांगी का ही है, सब शिवांगी का रही है, ब्लेजर शिवांगी का है बस। बट या जा रहे हैं ये पहाड़ों में अपने प्यार का दुख जाहिर करने, स्मार्ट बन के। तो जैसे कि मैं बता रही थी कि बहुत ही मस्त पुलाव और चटनी बन रही थी। अब मैं अपना लंच खा रही हूँ। तो ये बना है मज़ेदार वेजिटेबल पुलाव, बहुत ही मस्त खुशबू आ रही है इसमें से। और यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सैलेड भी है। वरुण और उसकी मम्मी गए थे सुबह वॉक पर, तो कुछ लोकल्स ने इनको अमरूद दिए फ्रॉम देयर गार्डन, है ना। और मिंट भी दिया है, वही फ्रेश मिंट की चटनी बनी है। अमरूद, मिंट, और किसी दुकान पे मूली मिल रही थी। अच्छा, गोल वाली छोटी छोटी जो होती हैं, तो वो मूली हम ले आए खाने के लिए सैलेड यहाँ की की तरह। मूली तो काफी टेस्टी है। तो मेरे को यूजुअली मूली पसंद नहीं है, बट मैंने यहाँ पे सैलेड में काफी सारी मूली खाई। हाँ। तो ये बनी है हमारी चटनी पुदीना की। आई गेस इसमें इमली भी डाली क्योंकि यहाँ पर इमली भी थी। तो generous amount of chutney. Whoa, that's really generous. I said generous. When we say generous, we mean generous. मैंने की लंच कर दिया। कैसा लग रहा है लंच? लंच बढ़िया, तूने बनाया? नहीं, मैंने तो नहीं बनाया पर पूछ रही हूँ, तू दूसरी बार खा रहा है ना। बहुत बढ़िया है, दूसरी बार खा रहा हूँ, यही प्रूफ है कि लंच बढ़िया बना। कच्चे अमरूद भी खा रहे हैं हम लोग ने। काफ़ी सारा शूट कर लिया, आज भी बड़ा मज़ा आ रहा है और बहुत ही टाइम से हो गया यार, मज़ा आ गया एकदम मस्त। सुबह उठे, नहाए धोए। क्यों मम्मी? Yes. मम्मी ने भी आज बहुत सारी फोटो खिंचा ली। कल भी खिंचाई थी ऐसे तो, पर पहले मम्मी ऐसी घर के कपड़ों में थी, फिर मस्त सूट पहन के आई, फोटो खिंचाई। और अब मैंने चेंज कर लिया, मेकअप उतर गया है, वापस मैं कोजी कपड़ों में आ गई क्योंकि सूरज ढलने वाला है और ठंड होने वाली है बहुत तेज़। अभी हम निकल लिए थोड़ी सी वॉक पे, हल्की सी चढ़ाई करिए। भाई मेरा तो सांस फूल गया। वो आ रही है मम्मियाँ चेक करती हुई, और अम्मा नीचे से कहीं से आ रहे हैं। ये चल दिया रफ्तार पे। बढ़िया वादिया है।
सनसेट हो रहा है, धूप बढ़ रही है, वो धूप नहीं ठंड बढ़ रही है। ये देखो भाई, सबको मैंने लकड़ियाँ पकड़ने के लिए लगा दिया है कि अगर बॉनफायर करनी है तो कर लो, ले चलो लकड़ियाँ। इतनी सी लेकिन जमा हो पा रही हैं कि हम जलाएंगे और ये बुझ जाएगी। मोटी लकड़ियाँ ढूंढो बच्चों, चलो मोटी लकड़ियाँ ढूंढो। देखो वरुण क्या बड़ी बड़ी लकड़ियाँ लेके आया हुआ है, क्या आता है, भैया ने दिलवाई है। सनसेट देखो यार, पीक्स देखो, सनसेट देखो, ओए होए। हम घर पहुंच गए हैं वापस लकड़ियाँ वकड़ियाँ उठा के, और अब हम सेटअप कर रहे हैं बॉनफायर के लिए। प्यारे प्यारे सनसेट के सामने प्यारा प्यारा वर्रू पूरा आज बॉनफायर पिट ही बना के मानेगा। और यहाँ पे क्योंकि जहाँ पे हमारा जगह है इधर काफ़ी सारे कॉटेजेस और बन रहे हैं, होम स्टेज, तो कंस्ट्रक्शन काफ़ी चल रही है। उसके चलते हमें ईंट पत्थर भी मिल गए इजीली। गत्ते वत्ते हमने यहाँ पे कहीं पे डिस्पोज हुए थे काफ़ी सारे, वो उठा लिए। दिस विल हेल्प। 3 लेयर पहनी हुई मैंने, अंदर एक वार्मर है टर्टल नेक, उसके ऊपर स्वेटर पहना है, ये भी पहना है, और अभी मेरे को लग रहा है कि मेरे को दोबारा चेंज करना पड़ जाएगा और एक और लेयर नीचे पहननी पड़ेगी, पर मस्त ठंड है। अब की बारी तोड़ तो भाई ये जल गई है हमारी बॉनफायर। अब तो नहीं बुझती, अब तो जली जाएगी क्योंकि नीचे मैंने पिट अच्छा बिछाया है। अपनी तारीफ बटोरना कोई मुझसे सीखे, नहीं तो ना सीखे। शिवांगी का भी व्लॉग कर रहा हूँ मैं, अपना भी कर रहा हूँ। दो कैमरे हैं, देखो ये रहा मेरा, शिवांगी के फ़ोन से मैंने फ्लैश मार लिया है, अपने गोप्रो से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। कोई बोलेगा कुछ भाई? हाँ मैं बोलूँगी। क्या? ओए सॉरी, कोई बात नहीं, ये इससे कोई बात नहीं। डरे पड़े हैं सारे। भाई इतना डरोगे तो आग कैसे जलाओगे? हैं? यार ये जल जाएगी क्या? बुझी बुझी सी लग रही है। अरे जल जाएगी। वो लकड़ियाँ एक बार आग पकड़ेंगी, हो जाएगा। ओके बेटे। ये नूब्स आए यार, इनको पता है नहीं। लकड़ियों का तुमने वो बना दिया पहाड़। हाँ तो ऐसे ही बनता है पहाड़। मैंने और लुई ने लगाई थी सर्दियों में बेटे आग। बेटे जली थी। लुई ले गया, जिसमें जली थी वही लकड़ी। बहुत लंबी लकड़ी लाए थे मैं और लुई ढूंढ के पिछली सर्दियों में, और जिस लकड़ी ने आग पकड़ी है ना, लाइक लुई लग गई। लुई कह रहा चलो मैं इसी को लेके जाता हूँ। पिट बनाया था ना तो थोड़ा एक साइड से ऊंचा करना था। अब पिट में कमियां निकाल रहे हैं। अपनी आग तो जल नहीं रही। बहुत ज्यादा सर्दी हो रही है और हमने बॉनफायर फाइनली लगा दी। गाइस सक्सेसफुल बॉनफायर। वर्रू ने पिट बनाई, मेरी गाइडेंस के अंदर लोगों ने और मम्मी ने आग लगाई। और हम आ गए सेकने में। अपनी कोल्ड ड्रिंक भी ले आई हूँ। मेरी मम्मी पैर सेक रही है, वर्रू खड़ा है। पर भाई सही में मजेदार आग लग गई है। हमारी हो गई बॉनफायर खत्म और अब हम आ गए अपने कमरे में वापस। मजेदार ठंड हो रही है, हमने कमरे में भी हीटर चला दिया है, फिर भी मेरे पैर ठंडे पड़े हैं। और आज का दिन काफ़ी मज़ेदार रहा। हम लोग ने, जैसे मैंने कल भी बताया था, हमने आज भी काफ़ी सारे शूट्स किए और टाइमली ख़त्म हो गया सब कुछ। फिर इंजॉय भी किया, फिर थोड़ी वॉक भी करी, जो सब दिखाया था, बॉनफायर अरेंज भी किया, और टाइमली मतलब बेड में भी है। क्या मस्त बीत रहा है सब कुछ सही में। हाँ। क्योंकि हमें काम नहीं करने पड़ रहे हैं ना, जैसे हम गोवा में करते थे कि दिन में काम कर रहे हैं, बर्तन धुल रहे हैं, खाना बन रहा है, ये सब हो रहा है। तो उस चीज से जो टाइम बच रहा है वो काफी ज्यादा बच रहा है। और यहाँ और मैं एक बात बताना चाहती हूँ। बताइए। इस ठंड में ना मेरे बाल क्या मस्त हो रहे। मतलब मैंने कल धोए थे, जो कि मुझे जरूरत नहीं थी धोने की, उसके बावजूद भी आज भाई साहब पुराना टाइम याद आ गया मुझे, जब शिवांगी के ऐसे बाल देख के, सिल्की स्मूथ बाल देख के मैं उससे पटा था बढ़िया से। ओके गाइस, आई रियली होप आप लोगों को मजा आया होगा। अब हम कल तो जा रहे हैं घर वापस। आई डोंट थिंक मैं उसका व्लॉग करूंगी, देखूंगी वैसे, आई एम नॉट श्योर। बट ये सब हम यहीं एंड करते हैं। हमें यहाँ पर बहुत बहुत मजा आया। 3 दिन सबने बहुत एंजॉय किया और काफी ब्यूटीफुल स्टे था, जैसे मैं पहले भी बता चुकी हूँ और दिखा चुकी हूँ। तो अब हम जाएंगे कल घर एंड देन विल रिज्यूम विद आवर लाइफ। मेरा बर्थडे भी आ रहा है 2 दिन में, जिसके लिए वरुण बिल्कुल भी कुछ करने का तैयार नहीं है। खैर ओके गाइज, चलो यहीं पे इसको खत्म करते हैं। आप लोग अपना रेगुलर काम कर ही देना और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो व्लॉग में। टिल देन बाय।